किधर है पास? यहीं पाजी यहीं बैठा आगे राइट में तो वॉल पे। मैं क्या बोलता बाजी वाला घर पकड़। Watch out! आ जाओ ये देखो ना ये पास चंदन देख के कहीं भी बंदे कैंप कर रहे हैं। भाई बीच में बंदा अरे फंस गया मैं तो। कहाँ से मारा तेरे को शॉटगन? अरे भाई कूद क्या हो नीचे? और एक खा गया किल। भाई किल खाया इसने। अब भाई चलते हैं, आ जाओ चलते हैं तो मिलते हैं भाई साहब से। जरा खड़ा होगा नहीं देर होगी इन भाई साहब को। अरे यार शॉटगन की नाच थी। मुझे बिल्कुल नहीं चाहता। कूदेगा ये, ठीक है ये कूदेगा। कूदा आया। मेरे को चूतिया फिनिश करके गया। चूतिया लॉबी है यार। अब किसके रूम में तो उधर घुस नहीं पाती। अजी आप कैसे मरे? 8 तो उसकी किल ही है क्या? तो किल एक दिखा रहा है। नॉक कोई और किया फिर? नहीं नॉक तो इसी से हुआ ना। हाँ शॉटगन में बैठा था साला।